हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में दिखाने वाले हैं कि एक स्टैंड बनाए हैं जो कि इसमें सोल्डरिंग आयरन को रखा जाता है कुछ इस तरीके से। और इसमें यहाँ पे घिसने वाला लगाए हैं और एक चिमटी लगाए हैं, जिसमें से चिमटी में कुछ इस तरीके से इसे लगा के आप कोई भी चीज़ को सोल्डरिंग या डिसोल्डरिंग कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे एक सोल्डरिंग वायर रखे हैं और यहाँ पे कुछ पेस्ट रखे हैं। अगर वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।